अब से कुछ साल पहले तक जब मैं गार्डनिंग नहीं करती थी, तब मैंने सोशल मीडिया पे कुछ लोगों को देखा कि वो छत पे सब्जियां उगा पा रहे हैं। डेकोरेटिव प्लांट्स, फूलों तक ठीक था, पर सब्जियां मेरे लिए थोड़ा सा डिफिकल्ट था यकीन करना। और जब मैंने खुद से सब्जियां उगानी शुरू की, तो मुझे नहीं लगता कि कोई भी ऐसी सब्जी है जिसको हम अपनी छत पे कंटेनर्स में नहीं उगा सकते। गार्डनिंग थेरेप्यूटिक है, हेल्दी है, और अगर आपकी ये हॉबी है तो आप सच में ब्लेस्ड हैं।